ये आवाज किधर से आ रही है? यारो अभी रुको, मैं बताता हूँ। साले हरामी, मेरा मुर्गा चोरी करने आया था। तीनों को छोड़ूंगा नहीं, मार मार के तुम्हारा चमड़ी खुदा लूंगा। ये ले साले, ये ले साले। रिंकू राजू किसी तरह मोटे से तो जान तो बच गया। मोटे भाई मुझे बहुत मार पड़ा है। चलो भाइयों, यह लाल कपड़ा निशान है। दोस्तों अगला पार्ट देखने के लिए वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करें।